192 कंट्रीज है। मैं बच्चों से पूछता हूँ, तुम आईफोन एक मैक्स प्रो लेके बैठते हो 1,60,000 का, 1,60,000 में तो यार छोटा मोटा बैक पैकिंग पे तुम आधे 6 कंट्रीज यूरोप की घूम के आ सकते हो। ट्रैवलिंग इज वन ऑफ द ग्रेटेस्ट एजुकेशन। इसीलिए तो पिलग्रिमेजेस होती थी, इसीलिए तो हमारी यात्राएं होती थी। बुद्ध महावीर कभी एक जगह नहीं बैठे, नानक एक जगह नहीं बैठे। ये जो निकलना है, ये जो चलना है, इसी से आप प्रकृति को आप प्लग इन होते हो, आपको समझ आता है। मैं कभी भी यंगस्टर्स के साथ बात करता हूं, उनको बोलता हूं ट्रैवल ट्रैवल ट्रैवल।